क्रैकिंग योर नकल्स इज नॉट गिविंग यू अर्थराइटिस एट ऑल। आपके जो जॉइंट्स होते हैं उसमें देर इज समथिंग कॉल्ड साइनोवियल फ्लूइड, ऑल्सो नोन एज जॉइंट फ्लूइड। अब इस फ्लूइड में होते हैं एयर बबल्स, स्पेसिफिकली नाइट्रोजन बबल्स। व्हेन यू क्रैक योर नकल्स और व्हेन यू पुल योर फिंगर्स यू आर ओनली पॉपिंग दीज बबल्स, और उससे बनती है आवाज। कोई भी अगर आपको ये बताए बात मत सुनना, इट्स कम्प्लीटली ऑल राइट। अगर सेटिस्फेक्शन मिलता है तो यार करते रहो, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला।